हेलो नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आपका उमा ब्लॉग्स में। क्या आपके बच्चे को लगातार खांसी आ रही है क्या? खांसते खांसते उसकी सांस फूल जाती है या खांसी के बाद सीटी जैसी आवाज आती है, तो इसे बिल्कुल नजरअंदाज ना करें। यह whooping कफ यानी काली खांसी हो सकती है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे काली खांसी क्या है, इसके कारण क्या हैं, लक्षण क्या होते हैं, जांच कैसे की जाती है, उपचार और नर्सिंग मैनेजमेंट क्या है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। समय पर पहचान काली खांसी से बचाव की सबसे बड़ी उड़ान। whooping कफ क्या है? whooping कफ या काली खांसी या पर्ट्यूसिस एक अत्यधिक संक्रामक बैक्टीरियल रोग है। यह रोग बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस नामक बैक्टीरिया के कारण होता है। यह मुख्य रूप से श्वसन तंत्र यानी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को प्रभावित करता है। जब संक्रमित व्यक्ति खांसता है या छींकता है तो उसके मुंह से निकलने वाली बूंदों के माध्यम से यह संक्रमण दूसरे लोगों तक फैल जाता है। यह बीमारी विशेष रूप से नवजात शिशुओं, छोटे बच्चों, कमजोर प्रतिरक्षा वाले व्यक्तियों के लिए अधिक खतरनाक होती है। खांसी को हल्के में ना लें, समय पर जांच जरूर कराएं। इंक्यूबेशन पीरियड। काली खांसी का इंक्यूबेशन पीरियड नॉर्मली 7 से 10 दिन तक होता है। कुछ मामलों में यह 21 दिन तक भी हो सकता है। काली खांसी के लक्षण। यह रोग 3 चरणों में विकसित होता है। कैट्रल स्टेज। इस अवस्था में लक्षण सामान्य सर्दी जुकाम जैसे होते हैं। नाक बहना, हल्का बुखार, छींक आना, हल्की खांसी, और यह अवस्था लगभग 1 से 2 सप्ताह तक रहती है। पैरोक्सिमल स्टेज। जो पैरोक्सिमल स्टेज है, यह सबसे गंभीर अवस्था होती है क्योंकि इसमें बार बार खांसी के दौरे आते हैं। खांसी के बाद सीटी जैसी आवाज सुनाई देती है और सांस लेने में कठिनाई होती है। खांसी के कारण उल्टी भी होती है। चेहरा लाल या नीला पड़ जाता है। अत्यधिक थकान होती है। तो यह स्टेज 2 से 6 सप्ताह तक रह सकती है। कन्वालिसेंट स्टेज। इस अवस्था में रोगी धीरे धीरे ठीक होने लगता है। खांसी कम हो जाती है, सांस लेने में सुधार होता है, शरीर की कमजोरी धीरे धीरे समाप्त होती है। जागरूकता ही सुरक्षा है, जानकारी ही बचाव है। डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन। काली खांसी के पहचान के लिए डॉक्टर निम्न जांच कर सकते हैं। नंबर 1, नोसोफेरिंजियल स्वाब। इसमें नाक और गले से स्वाब लेकर सैंपल से बैक्टीरिया की जांच की जाती है। पीसीआर टेस्ट, पॉलीमर चेन रिएक्शन टेस्ट। और जो पॉलीमर चेन रिएक्शन टेस्ट है, ये सबसे विश्वसनीय जांचों में से एक है। ब्लड टेस्ट क्यों करते हैं? इससे इन्फेक्शन की पुष्टि हो जाती है। चेस्ट एक्सरे को लंग्स की सिचुएशन जानने के लिए किया जाता है। ट्रीटमेंट। काली खांसी के उपचार में शामिल है एंटीबायोटिक्स, जो कि डॉक्टर द्वारा निर्धारित एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं और पेशेंट को पर्याप्त आराम करने की सलाह दी जाती है कि रोगी को पूरा आराम करना है। पर्याप्त तरल पदार्थ जैसे पानी, जूस और ओआरएस का घोल दें। ऑक्सीजन थेरेपी। जो सीरियस पेशेंट होते हैं, उनको यदि डॉक्टर एडवाइस करता है तो ऑक्सीजन थेरेपी दी जाती है। हॉस्पिटलाइजेशन। छोटे बच्चों और गंभीर मरीजों को अस्पताल में भर्ती करना पड़ सकता है। सही इलाज और सही समय, स्वस्थ जीवन की पहचान। नेक्स्ट आते हैं नर्सिंग मैनेजमेंट।
तो नर्सिंग देखभाल में जो बातें हैं वो महत्वपूर्ण है कि रोगी की हम श्वसन यानी सांस लेने की क्या कंडीशन है उस पर निगरानी रखेंगे और पेशेंट का बॉडी टेम्परेचर चेक करेंगे, पर्याप्त पोषण देंगे जिसमें तरल पदार्थों की मात्रा का बैलेंस रखना, खांसी के दौरान सुरक्षा प्रदान करना, संक्रमण फैलने से रोकने के लिए पेशेंट को आइसोलेट करना और फैमिली मेंबर्स को हेल्थ एजुकेशन देना। जो भी मेडिसिन पेशेंट ले रहा है उसको सही समय पर और उसका सेवन सुनिश्चित करना है। अब हम आते हैं प्रिवेंशन कि हमें अगर किसी पेशेंट को अगर किसी को खांसी हो गई है तो इसका बचाव कैसे करना है। तो हमें बचाव का मतलब है कि बीमारी होने से पहले हमें बचाव करना है। डीपीटी डीपीटी का फुल फॉर्म है डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टेटनस। डीटेप वैक्सीन समय पर लगवाना है और हाथों की सफाई रखना है। पेशेंट की केयर करने से पहले और बाद में हाथों को धुलना है और 7 स्टेप्स फॉलो करना है। संक्रमित व्यक्ति से जो भी इन्फेक्टेड पेशेंट है उससे डिस्टेंस मेंटेन रखना है और पेशेंट खांसते समय अपने मुंह को ढककर रखे रुमाल से। डॉक्टर की सलाह का पालन करना है। अब हम टॉपिक को कंक्लूड करते हैं। तो इसका कंक्लूजन है दोस्तों, काली खांसी एक गंभीर लेकिन रोकथाम योग्य बीमारी है। समय पर टीकाकरण, सही उपचार और जागरूकता से हम अपने बच्चों और परिवार को सुरक्षित रख सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ नए टॉपिक।